अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप में से शायद बहुत से लोगों को यह मालूम होगा कि दुनिया का सबसे बड़ा कुआं रशिया के सूबे साइबेरिया में वाक़ है। मगर क्या आपको मालूम है कि इस कुएं के बारे में एक ऐसी कहानी जिसको सुनकर शायद आपके होश उड़ जाएं? लेकिन इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं रशियन कोला सुपर डीप बोरहोल के बारे में, जो दुनिया में सबसे गहरा कुआं है, जिसकी लंबाई तकरीबन 14 किलोमीटर है। 2006 में इस प्रोजेक्ट को बंद कर दिया गया। रशियन हुकूमत की जानिब से इसको बंद करने की वजह फंडिंग की कमी थी, मगर इसके साथ साथ उस जगह का टेम्परेचर 300 डिग्री सेल्सियस था, जहां पर काम करना इंसान के लिए बहुत ही मुश्किल था। दोस्तों, जब इस कुएं को 14 किलोमीटर तक खोदा गया तो इसमें से अजीब तरह की आवाज़ें आने लगी। इन आवाज़ों में लोगों के रोने की आवाज़ें आ रही थी और ऐसा महसूस होता था कि वहाँ से लाखों नहीं बल्कि करोड़ों अफराद तकलीफ़ की शिद्दत के साथ चिल्ला रहे थे। आप भी वो आवाज़ें सुनिए और हमें कमेंट सेक्शन में अपनी आरा का इजहार ज़रूर कीजिएगा।